सो हाय फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है राजा आर्ट्स की एक और वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं कैमलिन की इस मैकेनिकल पेंसिल के बारे में। इसे यूज़ करना चाहिए कि नहीं, और अगर यूज़ करना चाहिए तो कैसे यूज़ करना चाहिए, इस वीडियो में आपको ये सब पता चलेगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यही है वो मैकेनिकल पेंसिल जिसका यूज़ काफ़ी बड़े बड़े आर्टिस्ट करते हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसे यूज़ करना है कि नहीं, और यूज़ करना है तो कैसे करना है। ये कैमलिन की है। इसे मैंने मार्केट से परचेज़ किया था ओनली 25 रुपीज़ में। आपको भी ये नियर बाई किसी भी स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगी, तो आप वहाँ से इसे परचेज कर सकते हैं ट्राई करने के लिए। कैमलिन की है। इसे कॉम्पैस पेंसिल भी कहते हैं। तो फिर जैसा कि आप देख सकते हैं इसे कॉम्पैस पेंसिल भी कहते हैं। तो यही है वो पेंसिल। ओनली 25 रुपीज़ की है ये कैमलिन की। और अगर आप फेबर कैस्टल या फिर आउटलाइन की किनेंगे तो उसका प्राइस और काफ़ी ज़्यादा है, वो ज़रूरत पड़ती है। देखिए इसमें छोटा सा बॉक्स मिल जाता है जो कि इसके साथ फ्री है। इसमें ग्राफाइट फ्री है, आर्टर देखिए फ्री विथ कैमलिन मैकेनिकल पेंसिल नॉट टू बी सोल्ड। 0.5 mm आपको 0.10 और 0.25 mm को भी मिल जाएगा। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और पेंसिल पे नजर देते हैं। आपको यहाँ पर प्रेस मिल जाता है। यहाँ पर ग्रिप भी इसका काफ़ी अच्छा है क्योंकि वहाँ रबड़ है, और इसका है मेटल बॉडी। ग्रिप काफ़ी अच्छा है इसका। मुझे शायद लगता है कि ये पेंसिल कर सकते हैं ड्राइंग पे। अभी मैं यूज़ करूँगा तो और अच्छा पता चलेगा। तो आप यहाँ से दबाएंगे तो यहाँ से अंदर से ग्राफाइट प्लेट निकलेगी बाहर की तरफ। अगर आप ड्राइंग करते हैं प्लेट खत्म हो गई तो बॉक्स में भी है, आप उसे इसमें फिर स्टोर कर सकते हैं। तो अब मैं काफ़ी लाइटली शेड दूँगा। देख सकते हैं जैसे सेट से नॉर्मली वैसे ही मैं सेट दे रहा हूँ अभी। वैसे मैंने सेटिंग के बारे में एक और पहले ही वीडियो बना चुकी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके देखिए। आई एम श्योर कि आप अगर वो वीडियो पूरा देखिए, अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं तो आपको सेटिंग में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। और अगर आप और किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं आप, तो मैं उसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। तो अभी मैं लाइटली सेट कर रहा हूँ नॉर्मली, जैसे स्किन टिप सेटिंग करती हूँ। हैचिंग वगैरह भी इससे काफ़ी अच्छे से ड्रॉ हो जाती है। अभी मैं क्रॉस हैचिंग कर रहा हूँ, तो हाँ इससे हैचिंग काफ़ी अच्छे से हो रहा है। तो आप इसे लाइट शेड और आउटलाइन हैचिंग आप इजीली कर सकते हैं। मीडियम शेड भी इससे अभी मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। मीडियम शेड भी काफ़ी अच्छा ड्रॉ हो जा रहा है। देखिए मैं फिर से हैचिंग कर रहा हूँ। ये बस हैचिंग आउटलाइन और लाइट शेड्स के लिए है, डार्क शेड के लिए ये बिल्कुल भी नहीं है।
अब मैं एक नॉर्मली आइज ड्रॉ करूँगा, उस पर लाइट सेट करूँगा। बस एक बेसिक सा इसका आउटलाइन में ड्रॉ करूँगा। आउटलाइन ड्रॉ करके उसे मैं लाइट सेट दूँगा और फिर सेट देने की कोशिश करूँगा आपको दिखाने के लिए कि इससे डार्क शेड अच्छा होता है कि नहीं। तो आउटलाइन इसे काफ़ी अच्छा ड्रॉ हो जा रहा है। आप इसे 100% यूज़ कर सकते हैं। 100% इससे आउटलाइन काफ़ी अच्छा ड्रॉ हो रहा है और लाइट शेड और हैचिंग भी से काफ़ी अच्छा हो जा रहा था। पर ये डार्क शेड इसके लिए नहीं है। डार्क शेड के लिए आप 10B, 8B, 6B, 8B इस तरह की कुछ पेंसिल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब मैंने वीडियो थोड़ा टाइम लैप्स किया है फास्ट, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो गई है। देखिए आप लाइट शेड काफ़ी अच्छा ड्रॉ हो रहा है, रियलिस्टिक लाइट शेड वगैरह। आईब्रोज पे लाइट शेड होता है जो कोना में, वो काफ़ी अच्छा ड्रॉ हो रहा है। इससे ब्लेंडिंग भी इसके ऊपर से काफ़ी स्मूथली हो जा रही है। स्किन टेक्सचर तो आप बहुत ही अच्छा ड्रॉ कर सकते हैं इससे, पर अब मैं जो डार्क शेड कर रहा हूँ वो इससे ड्रॉ नहीं होगा। देख सकते हैं आप हैचिंग्स के निशान नजर आ रहे हैं आपको। मैं हैचिंग नहीं कर रहा हूँ अभी। तो हाँ फ्रेंड्स, मुझे पता चला कि आप इसका यूज़ कर सकते हैं लाइट प्लेसेस के लिए और आउटलाइन के लिए। डार्क प्लेसेस में आप बिल्कुल यूज मत कीजिए इसको। और टेक्निकल गुरुजी वाला स्केच है जो मैंने ड्रॉ करके अपने चैनल में अपलोड किया था, उसका स्केच का आउटलाइन और लाइट शेड भी मैंने इसी से ड्रॉ किया है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ऐसे ही और अनबॉक्सिंग, रिव्यू और आर्ट मटेरियल के बारे में जानना है तो आप मेरे चैनल राज आर्ट्स को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।